everyone, कैसे हैं आप सब? I hope you are good. So in this video today we are talking about the how to check BP by the sphygmomanometer and the stethoscope, and is also known as oscillatory method to measure the BP. So keep watching the video and do subscribe my channel for more videos. So firstly I have a Aneroid type sphygmomanometer, and इससे बेटर मरकरी का sphygmomanometer भी अच्छा होता है, but I prefer Aneroid type because ये मैंने प्रैक्टिकल के लिया है, तो प्रैक्टिकल के लिए भाई Aneroid type ही ठीक है, बाकी मरकरी इज बेस्ट है ना। तो आपको मैं दिखाता हूँ, ये मीटर है एंड ये पंपर है एंड बाकी अपना कवर। सबसे पहले लेफ्ट हैंड प्रेफर करेंगे टू मेज़र बीपी। क्या एक बात नोटिस करेंगे, जो उसका पंप का नोजल होगा वो लूज़ हो, ताकि इसकी जो बाकी की एयर है जो रह रही है उसके अंदर वो निकल सके बाहर। देन उसके बाद हम सिंपली इसको इस तरह से रखेंगे फोर आर्म की तरफ इन फ्रंट ऑफ, और जो हमारी आर्टरी एरिया है, जो आर्टरी फ्लो है वो फ्रंट की साइड होना चाहिए इस तरह से, और जॉइंट से थोड़ा 2 सेंटीमीटर ऊपर ये बंधा होना चाहिए। लुक विजुअली यू कैन सी दैट। सो सिंपली जो हमारा एक कवर है नाइदर भी मोस्ट टाइटली नॉर लूजली, नॉर्मल रहना चाहिए। एंड इसके बाद हम इस स्फिग्मोमैनोमीटर को, सॉरी इस मीटर को यहाँ पे रख देंगे, तो आप यहाँ देख सकते हैं। एंड उसके बाद हम ये सारा नोजल यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपको ये मीटर दिख रहा होगा। तो नॉर्मल जो बीपी की वैल्यू होती है 80 to 120 होती है। एंड तो हम ऑस्किलरी मेथड यूज़ कर रहे हैं, तो यू ऑल्सो हैव अ स्टेथोस्कोप। सो स्टेथोस्कोप पहनने का तरीका जो होता है, हमेशा जो एयर लॉब्स हैं, ईयर लॉब्स हैं, ये फ्रंट की साइड होनी चाहिए, तो ईयर में इस तरह डायरेक्ट पहनना है आफ्टर वेयरिंग द स्टेथोस्कोप। सो चेस्ट पीस में 2 चीज़ होती हैं, बेल एंड डायफ्राम। तो हम ये चेक कर लेना है कि जो हमारा डायफ्राम ही चालू है ना, बाकी ये बेल नहीं स्टार्ट होती, तो बीपी चेक करने के लिए डायफ्राम जरूरी है। जो ये होता है हमारा डायफ्राम, ये हाई फ्रिक्वेंसी और ये लोअर फ्रिक्वेंसी के लिए होता है। सो एज यू कैन सी सिंपली हमारा रखा हुआ है। तो सबसे पहले हम करेंगे पंपिंग। सो आप यहाँ देख सकते हैं मैं नोजल को टाइट कर रहा हूँ, क्योंकि सो डैट इसके एयर बाहर नहीं निकले पंप करने के दौरान। सो अभी यहाँ पे 0 है, तो पंप करने के बाद हमें यहाँ पे 180 तक से ऊपर तक पहुँचाना है। देन उसके बाद फिर मेजर करेंगे हम इस तरह। सो इसमें से पहुँचा देंगे 180 तक। एंड उसके बाद हमें अपना स्टेथोस्कोप इस तरह से रखना है, थोड़ा ऊपर साइड। एंड हमें जो फर्स्ट साउंड हमें यहाँ पे क्रिएट दिखाई देगी, जो सुनाई देगी, दैट इज कॉल्ड सिस्टोलिक, एंड जो हमें लास्ट में सुनाई देगी दैट इज कॉल्ड डायस्टोलिक। सो हम अब धीरे धीरे करके हम इसको लूज करेंगे, एंड जो फर्स्ट साउंड क्रिएट होगी हम देखते हैं। सो हमें फर्स्ट साउंड क्रिएट हो चुकी है 120 के अंदर, ये और लूज करते हैं। अब साउंड सुनाई दे रही है हमें कंटिन्यूसली एंड बंद हो चुकी है, तो अप्रॉक्स 80 पे ही साउंड बंद हो चुकी है, तो आफ्टर उसके बाद लूज कर दो। सो इनका बीपी नॉर्मल है, 120 के अंडर हमें सिस्टोलिक साउंड सुनाई दी थी, एंड उसके बाद 80 पे हमें साउंड सुनाई देना बंद हो गई थी। तो ये हमारा हो गया बीपी चेक करने का तरीका बाय ऑस्किलेशन मेथड के थ्रू। सो आपको कैसी लगी वीडियो? सिंपल था, ज़्यादा कुछ नहीं है। 3 मेन बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले जो हमारा ये कवर रखना है, ये इस तरह से रहना चाहिए जो आर्टरी फ्लो में हो, ये जो ट्यूब्स हैं ये आर्टरी के फ्लो में इस तरह से, और जॉइंट से आप कह सकते हो कि जो यहाँ से कवर है तो ये कम से कम ऊपर 2 सेंटीमीटर ऊपर लगाना चाहिए। और थर्ड पॉइंट है कि ना ज़्यादा टाइट होना चाहिए कवर एंड ना ज़्यादा लूज होना चाहिए, बिकॉज अगर ज़्यादा लूज होगा तो आप उसमें प्रेशर नहीं बन पाएगा एंड आप अच्छे से एक्यूरेट मेजरमेंट नहीं कर सकते। एंड ज़्यादा टाइट होगा तो भाई पेशेंट से पूछ लो कि इनका क्या हाल होने वाला है। एम राइट? यस। सो आई होप यू एंजॉय दिस वीडियो, एंड इंशाल्लाह स्टेथोस्कोप के बारे में बताएंगे शॉर्ट वीडियो में, तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को। एंड अगर आपका इस वीडियो पे अच्छा रिस्पॉन्स आता है तो नेक्स्ट वीडियो हम बाय पाल्पेशन के थ्रू चेक करेंगे। अल्लाह हाफिज़।